आई एम द ग्रेटेस्ट। आई एम द ग्रेटेस्ट। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। मुझे चारों ओर से सफलता मिल रही है। मुझे चारों ओर से सफलता मिल रही है। मेरी सुख समृद्धि बढ़ रही है। मेरी सुख समृद्धि बढ़ रही है। समस्त ब्रह्मांड मेरी जीवन को सफल बनाने में मदद कर रहा है। समस्त ब्रह्मांड मेरी जीवन को सफल बनाने में मदद कर रहा है। मेरा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा है। मेरा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा है। मेरे साथ हमेशा सब कुछ बहुत अच्छा होता है। मेरे साथ हमेशा सब कुछ बहुत अच्छा होता है। मेरा जीवन सुखी है। मेरा जीवन आनंदमय है। मेरा जीवन चमत्कारों से भरा है। मैं स्वस्थ हूँ, निरोगी हूँ। मेरा जीवन खुशियों से भरा है। मेरा परिवार बहुत खुश है। मेरा घर स्वर्ग है। मुझे शेफ शॉप में महान सफलता मिलना तय है। आज का दिन मेरी ज़िंदगी का महत्वपूर्ण दिन है। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ। सफलता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। मैं इस संसार में बहुत भाग्यवान हूँ। मैं बहुत सुखी एवं धनवान हूँ। मैं खुद को पसंद करता हूँ। मेरे साथ, मेरे परिवार के साथ, कार्य के साथ, वो मेरी टीम के साथ सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा है। हे प्रभु, आपने मुझे सब कुछ दिया है। आपको कोटि कोटि प्रणाम। मैं स्वस्थ हूँ, खुश हूँ, जोश में हूँ। मैं स्वस्थ हूँ, खुश हूँ, जोश में हूँ। मैं विजेता हूँ। मैं टारगेट जीतता हूँ। मैं यूनिवर्सल क्राउन एम्बेसडर हूँ। मैं यूनिवर्सल क्राउन एम्बेसडर हूँ। थैंक्स गॉड। आपका लाख लाख शुक्रिया, वो कोटि कोटि धन्यवाद। थैंक्स गॉड। थैंक्स गॉड। थैंक्स गॉड।